नमस्कार, आप सबका मेरे चैनल माँ की घरेलू रेसिपी में स्वागत है। जय तुलसा मैया। अब हम तुलसा के थोड़े से पत्ते तोड़ेंगे। तुलसा के पत्तों को अच्छी तरह से धो लीजिए। 1 गिलास पानी में पत्ते डालकर 5 मिनट तक उबालिए। जैसा कि अब आप देख रहे हैं कि पत्तियां पानी में उबल रही हैं। अब आप चाय पत्ती और चीनी अपने स्वाद के अनुसार उबलते पानी में डाल दीजिए। अब 1 गिलास दूध डाल दीजिए। दूध डालने के बाद 5 मिनट तक ऐसे ही उबलते रहने दीजिए। जैसा कि आप देख रहे हैं कि चाय को उबाला आ गया है। तुलसी वाली चाय बनकर तैयार हो गई है। गरम गरम चाय का आनंद लीजिए।